इसका सेंटर आउट है, और इस साइड का जो है सो सेंटर में है। हाँ डिफरेंट है थोड़ा। और ये जो दूसरा वाला गाड़ी का जो खोल के लाया हूँ, ये देखिए ये पूरा सेंटर में है लॉक, और ये इसका भी पूरा सेंटर में है। और इसका थोड़ा सही है, इसका साउंड भी नहीं कर रहा है। ये देखिए एक जरा भी साउंड नहीं है ना इसमें। अभी देखिए उसको चलाएंगे तो साउंड करेगा। घुमाइए, ये देखिए कैसे साउंड कर रहा है। इसमें देखिए कितना साउंड आ रहा है, और इधर घुमाने पर भी ये देखिए इसका जो है क्राउन का साउंड आ रहा है बहुत ज़्यादा। ये है टोयोटा लैंड क्रूज़र, और ये दूसरा गाड़ी का खोल के लेके आए हैं, सेम टोयोटा लैंड क्रूज़र का। तो इसका आवाज़ बहुत बढ़िया है, ये देख सकते हैं। इसका बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है, इसमें बिल्कुल भी साउंड नहीं है, और इसमें बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है। इसका प्ले है, तो इसको जो है सो चेंज करते हैं, अभी उसको लगाएंगे, उसके बाद स्टार्ट करके चेक करेंगे।